पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। सांसों की तेरे दर्शन को ना दुनिया में मेरा लगता मन, शबरी बन के बैठा हूँ मैं श्री राम में अटका मन। बेकरार मेरे दिल को मैं कितना भी समझा लूं, राम दरस के बाद दिल छोड़ेगा ये धड़कन। काले युग का प्राणी हूँ पर जीता हूँ मैं त्रेता युग, करता हूँ महसूस पलों को माना ना वो देखा युग। देखा युग कली का ये पापों